एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली आगामी दिन में ओडिशा रे लघुचापर संभावना रही। तेज यही लघुचापटी जदि हुए ओडिशा रे केउं जिले केते प्रतिशत प्रभाव पकेब एवं वर्षार परिमाण केउं जिले पड़िबो ता नै वीडियो संपूर्ण अपडेट पाई परिबे। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे। तेबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली आसूची आउ एक लघुचाप दक्षिण पूर्व बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होने समान रही। बंगोपसागर सृष्टि लघुचाप प्रभाव में 3 दिन राज्य में विभिन्न स्थान में विशेषकर उपकूल ओडिशा रे हालुकरू मध्यम धरणर वर्षार समान आकलन करिछि पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। 27 तारिख 3 दिन धरी राज्य में विभिन्न अंचल में हालुकरू मध्यम धरणर वर्षार संभावना रही। पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार दक्षिण पूर्व बंगोपसागर तथा संलग्न भारत महासागर रे निकटस्थ अंचल में अवस्थित सदृश लघुचाप क्षेत्रटी क्रमशः घनीभूत होई आज अवपतिर रूप नहीं पारे बोली जनापड़ी। पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे यह हेब बोली जनापड़ी। तेबे ओडिशा उपरे बात्यार कौनसी प्रभाव पड़िब नाही बोली जनापड़ी। 3 दिन राज्य में विभिन्न अंचल में वर्षार समान रही एवं हालुकरू मध्यम वर्षा हो पारे बोली जनापड़ी। 27 रे गंजाम गजपति पुरी खोर्धा जगतसिंहपुर एवं केन्द्रापड़ा जिलार किछि स्थान में वर्षा हो पारे। 28 तारिख में गंजाम गजपति मालकानगिरी केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर पुरी रायगड़ा एवं कोरापुट आदि जिले में किछि स्थान में हालुकरू मध्यम धरणर वर्षा हो पारे। 29 तारिख में गजपति मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा जिलार केतेक स्थान में हालुकरू मध्यम धरणर वर्षार समान रही। एने विज्ञान केन्द्र पक्षर सूचना दी जाइए। आगामी 2 दिन पर्यंत रातिर तापमात्रा विशेषकर परिवर्तन संभावना नहीं, किंतु परवर्ती दिन 3 दिन रातिर तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइबा नहीं संभावना रही। याद्वारा पहाड़िया और समतल अंचल में लगी रही शीत प्रकोप कमिबार संभावना रही। तेबे आगामी दिन में ओडिशा उपकूल ओडिशा रे किछि मात्रा वर्षा रही। तेबे अत्यधिक वर्षा होई न पारे एवं मध्यम धरणर वर्षा बोली जनापड़ी। से अलर्ट रुहतु। तेबे आपण मैंने केउं जिल्लारू आम वीडियो को देखुंत आपण अंचल में वर्षार परिमाण केउं भली रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु। तेबे यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए सेयार करूँ। जदि आम चैनल अच्छे प्रथम थर पर आम चैनल वीडियो देखुंत चैनल टी को सब्सक्राइब कर पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट मिलन ओडिशा।